इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Redmi Note 4 के अंदर अगर आपको आपकी रिंगटोन की प्रॉब्लम आती है, रिंगटोन आपकी चल नहीं पाती, किसी की कॉल आती है बज नहीं पाती, तो हमें क्या करना चाहिए। तो सबसे पहले तो मैं यहाँ पर अगर आपको ये प्रॉब्लम आ जाती है तो अपने फ़ोन को यहाँ पर रिबूट कर लीजिएगा, रिस्टार्ट कर लीजिएगा। तो अगर आपकी प्रॉब्लम यहाँ पर सोल्व हो सकती है, वैसे मैंने बहुत कंडीशंस देखी है कि प्रॉब्लम यहाँ पर सोल्व हो जाती है, लेकिन नहीं होती हैं तो फिर जाइएगा आप अपने मोबाइल की सेटिंग्स में। सेटिंग्स में जाने के बाद अबाउट फ़ोन में जाइएगा। अबाउट फ़ोन में जाने के बाद सिस्टम अपडेट दिखता है आपको, तो सिस्टम अपडेट में जाइए और जैसे सिस्टम अपडेट में जाएंगे तो यहाँ पर अपने जो अपडेट को है डाउनलोड कर लीजिए और उसको रिबूट करके उसे इंक्लूड कर लीजिए। उसके बाद आपकी प्रॉब्लम सोल्व हो जाएगी। लेकिन फिर भी आपकी प्रॉब्लम सोल्व नहीं होती है तो फिर बैक आइए। बैक आने के बाद यहाँ पर एडिशनल सेटिंग्स में जाइए। एडिशनल सेटिंग्स में जाने के बाद यहाँ पर बैकअप एंड रीसेट पर जाइए और यहाँ पर आपको फैक्ट्री डेटा रीसेट का ऑप्शन दिखाई देगा, तो अपने फ़ोन को जो है फैक्ट्री डेटा रीसेट कर लीजिएगा। देखिए यहाँ पर आपका डेटा डिलीट हो सकता है, लेकिन इसके अलावा आपके पास कोई चांस नहीं होगा, तो इसलिए आपने बैकअप को ले लीजिएगा तो जिससे कि आपको कोई प्रॉब्लम ना आए। तो बस ये प्रोसेस है इसका। अगर यहाँ पर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर सकते हैं और चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। और ये जितना भी प्रोसेस हो हमारे Redmi Note 5 Pro में हुआ, आप किसी भी फ़ोन के अंदर ये प्रोसेस कर सकते हैं।